आई हैव कोल्ड एंड कफ का क्या मतलब होता है, या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। आई हैव का मतलब होता है कि मुझे हो गया है या मुझे है। कोल्ड का मतलब होता है सर्दी। एंड का मतलब होता है और कफ का मतलब होता है खांसी। तो जब किसी को सर्दी जुकाम या सर्दी और खांसी हो जाती है तो उसके लिए वो कहता है आई हैव कोल्ड एंड कफ या आई हैव कफ एंड कोल्ड। तो इसका मतलब हुआ कि मुझे सर्दी या खांसी है या मुझे सर्दी जुकाम और खांसी हो गई है। तो इसके जवाब में आप सामने वाले को कह सकते हो टेक केयर यानी कि ध्यान रखना, और टेक केयर ऑफ योर सेल्फ यानी कि अपना ख्याल रखना। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।